अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम दरिया चनाब के ऊपर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं दरिया चनाब में, जैसा कि आपको पता चला है कि पंजाब के इलाकों में दरिया चनाब गुजरता है, तो वहाँ पे जो तबाही बहुत ज़्यादा होती है। इस टाइम मैं दरिया के बिल्कुल किनारे के पास बैठा हूँ। आप देख सकते हैं पानी का बहाव बहुत तेज़ है और इस वक्त जो सैलाबी रेला है वो गुजर रहा है और मज़ीद सैलाबी रेला आ रहा है। आपको पता है कि पिछले 24 घंटे में बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि दरिया के पानी में बहुत ज़्यादा मट्टी है। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है, ऐलानात जारी हैं। यहाँ पे इस वक्त हम सरगोदा पिंडी भटिया के दरमियान वाला जो पुल है, पत्तन वाला पुल, उसके पास मौजूद हैं और ये देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ी सी जगह रह गई है पुल के नीचे से पानी जो है ये क्रॉस ना हो जाए। और इस वक्त पानी की रफ़्तार और पानी में जितनी ज़्यादा मट्टी और जो आप देख सकते हैं इस वक्त हालात हैं बहुत ज़्यादा। इसका मतलब है कि पीछे से पानी और ज़्यादा आ रहा है। इंडिया वालों ने पानी छोड़ दिया है और मज़ीद बारिशें हो रही हैं पीछे, और बारिशों की वजह से आपको पता है कि सैलाब आते हैं। तो इस वक्त ये देख सकते हैं, ये थोड़ा सा आपको दिखाना था कि ये कंडीशन है। अल्लाह पाक बना दे यहाँ से जितने भी दरिया चनाब, नीचे जंग हो गया, चनियोट हो गया और जितने भी नीचे वाले इलाके हैं उनसे यही अपील है कि अपना बंदोबस्त कर लें। ये जो हालात हैं इस वक्त हो चुके हैं दरिया के, बहुत ज़्यादा बड़े अरसे के बाद पानी आया है। आप लोगों से गुजारिश है कि वक्तन फ़वक्तन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको मज़ीद अपडेट हम देते रहेंगे।